करती हूँ। आपकी नजर की है मैंने ये तिहाई, क्षमा जी के लिए। छोटा सा एक विचारधारा थी। कृष्ण विचारधारा ही है। कृष्ण बचपन में गोकुल में, वृंदावन में, यशोदा, राधा, द्रौपदी। कबीर कहते हैं, जब मैं था तब हरि नहीं, जब मुझ में मैं मौजूद है तो हरि कहीं नहीं नजर आएंगे। अब हरि है, मैं नहीं, सब में हरि है, मैं कहाँ बचा। उसी भाव को लेकर 3 समकालीन स्त्रियां, चाहे फिक्शन हो चाहे सच्ची हो, यशोदा, वात्सल्य, इतनी एक रूप हो जाती है अपने बाल कृष्ण से कि उसके लिए चांद भी पकड़ के उसको खेलने के लिए देती है। सूरदास जी का पद, मैया मैं तो चंद खिलौना ले हूँ, जय ही लोटी धरनी पर अब सिर चोटी ना गुथे हूँ। वो उतने रूठ जाते हैं कि मुझे चांद चाहिए। मैया तुमसे ना मैं बात करूँगा, ना तुम्हारे हाथ से दूध पीऊँगा, ना मैं चोटी गुथाऊँगा और न तेरी गोद में सोऊंगा। मैं ज़मीन पर लेट जाता हूँ। यशोदा हतप्रभ हो जाती है, फिर चांद ले आती है। कबीर दूसरी प्रदक्षिणा, राधा माधव ऐसे एक रूप हुए, 2 सांस जैसे एक साथ चले। एक गौरांग राधा, एक श्यामांग माधव, माधव राधा, माधव राधा। कहा था उन्होंने, कुरुक्षेत्र में मुलाकात होगी एक बार। व्रत छोड़ के गए, मुड़ के वापस नहीं देखा, लेकिन राधा को वचन दिया था कि आऊँगा, कुरुक्षेत्र में एक बार दर्शन ज़रूर दूंगा। राधा जी पहुँच जाती है श्री कृष्ण से मिलने। तब सत्यभामा और रुक्मिणी को बहुत ईर्ष्या होती है, कृष्ण को बंद कर देते हैं और राधा जी को उबलता हुआ दूध पिला देती है। राधा जी उसी को अपना प्रिय का प्रसाद मान के ग्रहण करती है और निकल पड़ती है। कृष्ण आते हैं, सत्यभामा रुक्मिणी देखती है, उनके पैरों में जलने से फोपले आए हैं। राधा माधव, माधव राधा। तीसरी प्रदक्षिणा, द्रौपदी, उसको गुरूर है अपनी सुंदरता पे, उसको विश्वास भी है अपने सखा कृष्ण पे। जब उसकी विटंबना हुई भरी सभा में तो कहती है, प्रभु जी मेरो का बिगड़ेगो, जाएगी लाज तुम्हारी। प्रभु जी मेरा क्या जाएगा, लाज तो तुम्हारी गई, सखी तो मैं तुम्हारी हूँ। प्रदक्षिणा, कबीर, सूरदास, कबीर और ये मेरे सारे कृष्ण।
तब हरि नहीं, अब हरि है तो मैं नहीं। जब हरि था तब, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है तो मैं नहीं। प्रेम गलियत सांकली, प्रेम गलियत सांकली, जामे दो समाए, जामे दो समाए। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है तो मैं नहीं। अब हरि है तो मैं नहीं। मैया मैं तो चंद किलो नाले हो। मैया मैं तो चंद किलो नाले हो। मैया मैं तो चंद किलो नाले हो। जही लोटी धरनी पर अब है, जही लोटी धरनी पर अब है, तेरी गोद न आयो। मैया मैया चंद खिलौना ले रे मैया मोरे, मैं चंद खिलौना ले हो। सुर भी और पे पान न करे हो, सुर भी और पे पान न करे हो। चोटी सिर ना गुथे, सुर भी और पे पान न करे। चोटी सिर न गुथे, चोटी सिर न गुथे। मैं तो चंद खिलौना ले हो, चंद खिलौना ले हो।
चंद खिलो नाले हो, चंद खिलो नाले। शाम रुखसत हो रही है, शाम रुखसत हो रही, रात का मुख चूम कर, रात का मुख चूम कर, शाम रुखसत हो रही, शाम रुखसत हो रही, रात का मुख चूम कर हो रही, चक पर हो रही, चक पर तारों में कुछ सरगोशियां, शाम रुखसत हो रही, रात का मुख चूम कर, शाम रुखसत हो। जलवे हैं बेताब, जलवे हैं बेताब, पर्दे से निकलने के लिए, जलवे हैं बेताब, पर्दे से निकलने के लिए, बन सवर कर आ रहे, बन सवर कर आ रही, आसमां की रानियां, आसमां की रानियां, शाम रुखसत हो रही, शाम रुखसत हो रही, शाम रुखसत हो रही। जब मैं था तब हरे नहीं, अब हरी है तो मैं नहीं। जब मैं था तब हरे नहीं, अब हरी है तो मैं नहीं, तो मैं तो मैं नहीं।
माधव राधा राधा माधव माधव राधा राधा माधव माधव राधा भेट भये भेट भये भेट भये भेट भये राधा माधव माधव राधा राधा माधव माधव राधा किट भृंग गति हुई जो गई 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 भेट भई भेट भई भेट भई भेट भई राधा माधा वही सिखा दो हम तुम नहीं अंत ये कही के पुनः ब्रज पठाई वही सिखा दो हम तुम नहीं अंत ये कही के पुनः ब्रज पठाई भेट भई भेट भई भेट भई भेट भई सूरदास प्रभु राधा माधव सूरदास प्रभु राधा माधव ब्रज विहरन बित नहीं नहीं ब्रज विहरन नित नहीं नहीं भेट भई भेट भई राधा माधव राधा भेट भई भेट भई भेट भई यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारतः अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय दृष्टितां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे संभवामि युगे युगे संभवामि युगे युगे
मेरो का बिगड़े गो जाएगी लाज तिहारी प्रभु जाएगी लाज तिहारी मेरो का बिगड़े गो जाएगी लाज तिहारी प्रभु जी जाएगी लाज तिहारी सुर सम हूँ सकल मिल बैठे सुर सम हूँ सकल मिल बैठे बड़े बड़े धुनरे धारी बड़े बड़े धुनर धारी जाएगी लाज तिहारी प्रभु जी जाएगी लाज तिहारी भीष्म द्रोण और कर्ण दुशासन भीष्म द्रोण और कर्ण दुशासन इन मोही आज बिगाड़े इन मोही आज बिगाड़े इन मोही आज बिगाड़ तो जाएगी लाज तिहारी प्रभु जी जाएगी लाज तिहारी मोपति पाँच पाँच के तुम पति मोह पति पाँच पाँच के तुम पति शक्ति है द्रौपदी और पांच इंद्रिय है उसके पति आत्मा श्री कृष्ण इन पांच पतियों के जो अधिधारी है कृष्ण शक्ति उसको पूछती है मोह पति पांच पांच के तुम पति सो पति आज काहे बिसारी कैसे भूल गए तुम मुझको जाएगी लाज तिहारी प्रभु जी जाएगी लाज तिहारी मोपति पाँच पाँच के तुम पति मोपति पाँच पाँच के तुम पति मोपति पाँच पाँच के तुम पति सोपति का हे बिसारी सोपति का है बिसारी जाएगी लाज तिहारी प्रभु जी जाएगी लाज तिहारी
अब हरी है तो मैं अब हरी है तो मुझे लगता है ओवरस्टेप द टाइम। एक कविता करूँगी हाइना की, थोड़ा घुंघरू खोल के आती हूँ। लोरेलाई। अभिराज मेरे लिए वो कविता पढ़ेंगे। Yeah, so it's really an honor for me to read this poem for Madhura Tai after witnessing this splendid performance. Really, all the musicians, it was really amazing. And thanks a lot for this. So I would read this poem, Die Lorelei, once in German and then the English translation of it. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkelt und ruhig fließt der Rhein. Der Gipfel des Berges funkelt im Abendsonnenschein. Die schönste Jungfrau sitzt dort oben wunderbar. Ihr goldenes Geschmeide blitzet, sie kämmt ihr goldenes Haar. Sie kämmt es mit goldenem Kamme und singt ein Lied dabei. Das hat eine wundersame, gewaltige Melodie. Den Schiffer im kleinen Schiffe ergreift es mit wildem Weh. Er schaut nicht die Felsenriffe, er schaut nur hinauf in die Höhe. Ich glaube, die Wellen verschlingen am Ende Schiffe und Kahn. Und das hat mit ihrem Singen die Lorelei getan. The English translation of the poem. I wonder what it presages. I'm so sad at heart. A legend of bygone ages haunts me and will not depart. The air is cool and it darkles and calmly courses the Rhine. The peak of the mountain sparkles as evening rays on it shine. The fairest maid is seated, all wrapped in enchantment there. Gems gleam on her, gold sheeted. She combs her golden hair. She combs with a comb that is golden and sings a song withal. Its strain is of spell enfolding, all overpowering thrall. The skipper in his poor schooner is seized with a savage woe, would gaze at the summit sooner than down at the reefs below. I think the waves must devour both skipper and ship ere long, which came to pass by the power of Lorelei and her song.